क्या हुआ? यहाँ से चले जाएं सर्विस रोड। ये निकल जाएगा यहाँ से तो काम भी नहीं। इसी लेन में रखना। कश्मीर वाली यादें ताज़ा हुई है। मैं कह रहा हूँ कश्मीर वाली यादें ताज़ा हुई है। दलदल में जाते हुए वीडियो बनाऊंगा। मैं कह रहा हूँ GS 150 पानी में जाते हुए दलदल में। क्या चौक पड़ा हुआ था वैसे ही। वो बिजली की तार है भाई, बिजली की तार है। सिलेंसर के ऊपर मार जरा, पिछले सिलेंसर पे मार।
आ रही है उसकी नहीं आएगा बाबा, इतना ऊपर नहीं आ जाएगा। जाने के ऊपर लग सकता है। आपको हम दिखाएंगे जिन्होंने अपना बम बांधा होता है। ₹250 का सिगरेट पी रहे हैं, पेट्रोल नहीं पाया। Another from Thank you. और अच्छी वीडियो बनी है। हाँ, पुलिस वाला फ़ोन पे पकड़ा गया, उसको इसी टाइम मिला था फ़ोन यूज़ करने के लिए। हाँ, उसके पास वो निंजा है। चले हो खैरियत? हम बना के लाए हैं फुटेज। सर्विस पे तो नहीं गए हम इधर